वाह गजब, कितनी सुंदर पुलिस वाली गाड़ी है एकदम। वाह कितनी अच्छी पुलिस। बैगनो वाह 110 नंबर डायल कीजिए। वाह कितनी अच्छी गाड़ी है एकदम। वाह गजब है, पुलिस वाली गाड़ी है, कितनी अच्छी है एकदम। वाह कितनी सारी गाड़ियाँ, कितना अच्छा लुक है इन गाड़ियों का, एकदम बेस्ट है। वाह एकदम गजब। वाह ये है रेसिंग गाड़ी है। वाह ट्रैक्टर है, वाह जीप है, कितनी कितनी अच्छी गाड़ियाँ हैं। ये एरोप्लेन है, कितनी कितनी अच्छी गाड़ियाँ, लग्जरी गाड़ियाँ हैं। ये इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ, ई रिक्शा है, ये टॉम ट्रेन है। वाह कितना कितना अच्छे लुक है इनकी गाड़ियाँ, कितनी कितनी सुंदर हैं, एकदम बेस्ट है। वाह ये है नई ब्रांड की गाड़ी है, कितनी बेस्ट है एकदम। वाह खूबसूरत गाड़ी है एकदम, प्यारी से प्यारी गाड़ी है, कितना अच्छा है इसका लुक, एकदम खूबसूरत गाड़ी है। वाह वाह ये है ट्रैक्टर गाड़ी, कितनी प्यारी ट्रैक्टर है, एकदम बेस्ट है। ट्रैक्टर कितना अच्छा लुक है इसका, कितना अच्छा इंटरफेस दिया हुआ है, कितना अच्छा लुक है इसका। ये है स्विफ्ट गाड़ी, कितनी प्यारी स्विफ्ट है, एकदम बेस्ट है, चलने में दमदार गाड़ी है, कितना अच्छा पावरफुल है इसका, खूबसूरत स्विफ्ट गाड़ी है। वाह एक और है ये रेसर गाड़ी मॉन्स्टर। वाह कितनी अच्छी गाड़ी है एकदम। वाह मॉन्स्टर ट्रक है, कितना प्यारा सा प्यारा है। वाह स्पीड कितनी अच्छी लिखा हुआ है इस पर। वाह ये है लग्जरी कार एकदम। वाह गजब लग्जरी कार है, कितनी बेस्ट है एकदम, पावरफुल गाड़ी है। एकदम दमदार है, कितना अच्छा लुक है इसका दिया हुआ है एकदम। वाह टेजो गाड़ी है, कितनी अच्छी गाड़ी है, वाह खूबसूरत गाड़ियां हैं। वाह ये है टॉम ट्रेन बच्चों, एकदम प्यारी से प्यारी टॉम ट्रेन है। वाह कितनी प्यारी टॉम ट्रेन दिखाई देती है, एकदम गुड है, खूबसूरत है टॉम ट्रेन, कितना अच्छा लुक है इसका, कितना अच्छा इंटरफेस है। वाह गजब है। वाह इसके बाद में आता है ये ट्रैक्टर, कितना प्यारा सा प्यारा ट्रैक्टर है, एकदम गजब है ट्रैक्टर। वाह खूबसूरत है। वाह एकदम बेस्ट है। वाह ये है जीप गाड़ी, कितनी प्यारी जीप है, एकदम बेस्ट है, कितना अच्छा पावरफुल लुक है इसका, एकदम खूबसूरत है। वाह ये है जीप, BSF की जीप है। वाह ये है स्कूटी, वाह स्कूटर कितना प्यारा है, छोटा सा मिनी स्कूटर है बच्चों। वाह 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 कितना प्यारा स्कूटर है। वाह एकदम बेस्ट है, कितना अच्छा लुक है इस स्कूटर का, खूबसूरत है। वाह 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 ये है जीप है, टॉप हम जीप है, एकदम बेस्ट है जीप, एकदम गुड लक है, खूबसूरत है। वाह एकदम बेस्ट है, कितना अच्छा लुक इसका दिखाई देता है, खूबसूरत गाड़ियाँ हैं। वाह ये है लग्जरी कार, कितनी बेस्ट है लग्जरी कार, एकदम बेस्ट एकदम। वाह कितना अच्छा लुक इसका है, एकदम सो मच है। वाह गजब है, खूबसूरत है। वाह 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 इसके बाद में आती है ये बाइक, कितनी प्यारी बाइक है, एकदम बेस्ट है। वाह दमदार बाइक है, कितनी प्यारी से प्यारी बाइक है, एकदम खूबसूरत है। वाह ये है ई रिक्शा, बैटरी से चलने वाला चाइनीज ई रिक्शा है, कितना प्यारा सा प्यारा लुक है इसका, कितना अच्छा इंटरफेस दिया हुआ है। वाह गजब है, गुड है। वाह ये है बुलेट गाड़ी, वाह एकदम कितनी अच्छी, कितनी दमदार गाड़ी है, एकदम चलती है ये, दौड़ हो जरा सी रेस में चल जाती है। वाह वाह कितना प्यारा सा प्यारा लुक है बच्चों। ये है बुलेट गाड़ी, कितनी प्यारी बुलेट है एकदम। वाह कितनी अच्छी रॉयल स्टेज गाड़ी है, एकदम खूबसूरत। ये है एरोप्लेन, कितना बड़ा एरोप्लेन है, एकदम बेस्ट एरोप्लेन।
खूबसूरत है एरोप्लेन, वाह गजब है, एकदम बेस्ट है, वाह खूबसूरत, कितना बड़ा एरोप्लेन है एकदम, वाह। यह बड़ा वाला कंपनी कंटेनर, कितना प्यारा कंटेनर है, एकदम बेस्ट है कंटेनर, खूबसूरत है, एकदम लाजवाब है कंटेनर, वाह। कितना गुड है, वाह एकदम बेस्ट, वाह। ये है हॉर्स, हॉर्स मीन्स घोड़ा, कितना बड़ा घोड़ा है, एकदम बेस्ट है घोड़ा, कितना प्यारा सा प्यारा लुक है घोड़ा का। एकदम ये है हॉर्स मीन्स घोड़ा, कितना अच्छा लुक है इसका, वाह। ये है बस, कितनी प्यारी बस है, लग्जरी बस है, कितनी अच्छी अच्छी गाड़ियां हैं, कितना अच्छा लुक। इसका ये भी पिकनिक गाड़ी कितनी खूबसूरत है, वाह। ये ट्रक गाड़ी, कितनी प्यारी ट्रक है, एकदम बेस्ट है ट्रक, शो मच है, वाह गजब है, गुड है, कितना अच्छा लुक इसका दिखाई देता है, वाह। ये है लग्जरी कार, वाह बैटरी से चलने वाली, कितनी बेस्ट है लग्जरी कार, वाह खूबसूरत है लग्जरी कार है ये। वाह एकदम, वाह कितना अच्छा लुक है। ये है बस गाड़ी, कितनी प्यारी बस है, सुपर है बस, एकदम बेस्ट है, वाह कितना। अच्छा लुक है इसका, एकदम गजब है, गुड। भाई एक और लग्जरी कार है, कितनी अच्छी है, एकदम बेस्ट है, सफ़र में जाने वाली ट्रेवल्स गाड़ी है, कितनी अच्छी है, एकदम खूबसूरत, वाह। एक और बस गाड़ी है, कितनी प्यारी बस है, सुपर है बस, एकदम बेस्ट गाड़ी है, कितना अच्छा लुक इसका दिया हुआ है, खूबसूरत गाड़ी है, वाह। ये है लग्जरी कार बोलेरो, कितनी बेस्ट है, एकदम सो मच है बच्चों, खूब प्यारी से प्यारी गाड़ी है। अगर वीडियो हमारा आपको पसंद आए, चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। गुड बाय, थैंक यू, धन्यवाद।